अगर आप भी खांसी से परेशान हैं तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक बहुत ही अच्छा नुस्खा। अजवाइन को आप चाय में डालकर अपनी खांसी में काफ़ी आराम पा सकते हैं। वहीं आप अगर भाप लेते हैं तो उससे आपकी श्वास नलिका में जमा बलगम बहुत ही जल्दी निकलता है। इसीलिए अगर आप अपनी खांसी में आराम पाना चाहते हैं तो अजवाइन की चाय ज़रूर पीजिए और जितना हो सके दिन भर में 1 से 2 बार स्टीम ज़रूर लीजिए। आप देखेंगे आपको बहुत जल्दी ही खांसी में रिलीफ मिल जाए।